डलहौजी में एक ऐसी जगह है जहाँ बारिश होते ही पूरा पहाड़ जिंदा हो जाता है और उस जगह का नाम है पंचपुला वाटरफॉल। गांधी चौक से सिर्फ 10 से 15 मिनट की ड्राइव और फिर 5 से 10 मिनट की आसान वॉक। जैसे जैसे हम आगे बढ़े पानी की गूंज तेज होती गई और आखिरी मोड़ पर जो नज़ारा सामने था उसने सच में कुछ सेकंड के लिए मुझे चुप कर दिया। ऊपर से गिरता सफ़ेद पानी, चारों तरफ देवदार के जंगल, ठंडी फुहार और हाथ में गर्मा गर्म चाय। शायद यही डलहौजी का असली मानसून फील है।